ये वीडियो आपके लिए है। ज़िंदगी में वो एक शख्स ढूंढें जिससे बात करते हुए आपको अल्फाज का चुनाव ना करना पड़े। कुछ दोस्त दोस्त नहीं, दिल का सुकून होते हैं। हज़रत अली फरमाते हैं, 3 रिश्ते बेनकाब हो जाते हैं, बुढ़ापे में औलाद, मुसीबत में दोस्त और गरीबी में बीवी। गुरबत में इंसान जब नाशुक्री करता है तो ये भूल जाता है कि अल्लाह ताला ने उसे कितनी नेमतों से नवाजा है।